हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नासी। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप किसी को कॉल करते हैं तो आपकी वॉइस जो है ना दूसरे बंदे को नहीं जा रही, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो सिंपली आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है, और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो हमारे चैनल टेक्नासी को जरूर सब्सक्राइब करना है। तो सिंपली आपने क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले जो है ना आपने सेटिंग मोबाइल जो है ना मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेनी है। सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आप जो है ना आपने क्या करना है, यहाँ पर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके यहाँ पर जो है ना, जैसे मुझे यहाँ पर देखे नजर आ रहा है ऐप मैनेजमेंट, ठीक है। ये ऑप्शन जो है ना आपके मोबाइल डिवाइस के अंदर और भी हो सकता है, आपको ऐप्स का जो है ना यहाँ पर ऑप्शन देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। ऐप्स लिखा होगा तो आपने सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पर मेरे पास ऐप मैनेजमेंट है तो मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। देन जो है ना आपको नजर आ रहा है ऐप सेटिंग, तो आपने इसके ऊपर टैप करना है। तो इसके ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पर जो है ना आपने क्या करना है, स्क्रॉल करना है, और यहाँ पर जो है ना अपने फोन एप्लीकेशन को ना जो है ना फाइंड करना है, ठीक है। मैं यहाँ पर स्क्रॉल करके फोन एप्लीकेशन को जो है ना यहाँ पर फाइंड कर देता हूँ। और यहाँ पर जो है ना फाइंड करने के बाद ये देखें, यहाँ पर देख सकते हैं फ़ोन जो है ना यहाँ पर इस तरीके से आपको नजर आएगा, ठीक है। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको जो है ना एक ऑप्शन नजर आ रहा है परमिशंस, ठीक है। तो आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है, और यहाँ पर देखें आपको फ़ोन का नजर आ रहा है तो आपने सिंपली फ़ोन के ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर अगर आपको जो है ना यहाँ पर कोई भी ऑप्शन ये देख सकते हैं अलाउड, अगर आपको यहाँ पर जो है ना ये आपको जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं आपने ये इन सबको जो है ना यहाँ पर अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद जो है ना यहाँ पर आपने देख लेना है, यहाँ पर कोई जो है ना यहाँ पर डिस अलाउड तो नहीं है, ठीक है, इस सेटिंग के अंदर, ठीक है। तो आपने सिंपली जो है ना उसको अलाउ कर लेना है। अलाउ करने के बाद अब जो है ना आपने ट्राई करना है। अगर आपको जो है ना अभी भी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती, आप यहाँ पर जो है ना हेडफोन बाय कर सकते हैं। अदरवाइज जो है ना यहाँ पर आप किसी शॉपकीपर के पास जाएंगे और यहाँ पर आपके जो है ना माइक्रोफोन्स का इशू हो सकता है आपके मोबाइल के, ठीक है। तो आप जो है ना वहाँ से चेंज करवा सकते हैं। अदरवाइज जो है ना आपका अगर फिर भी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रही तो आपके जो है ना आप नेट चेक कर लें, आपके जो है ना सिग्नल्स वगैरह आ रहे हैं, ठीक है। तो इस वजह से भी आपको जो है ना प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है ये वाली। अदरवाइज अगर आपके जो है ना माइक्रोफोन का इशू है, आपका माइक्रोफोन यहाँ पर आप जो है ना शॉपकीपर के पास जाएंगे, मोबाइल शॉप पर जाएंगे तो आपको जो है ना आपने वहाँ से माइक्रोफोन चेंज करवा लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पर ये था क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।